smiling broadly. Yes, he says, smiling broadly. हाँ, वो कहता है एक बड़ी मुस्कान के साथ. A few days later, I see him running up to me. एक कुछ दिनों बाद मैंने उसे देखा अपनी ओर दौड़ते हुए. Is your school ready? क्या तुम्हारा स्कूल बन गया है? It takes longer to build a school. एक स्कूल को बनने में बहुत लंबा समय लगता है. I say, मैंने कहा, embarrassed at having made a promise that was not meant. शर्मिंदा थी एक ऐसा वादा करके जिसका कोई मतलब नहीं था. But promise like mine abound in every corner of his bleak world. लेकिन वायदा मेरी तरह का उसके उदास दुनिया के हर कोने में था. वह बड़ी मुस्कुराहट के साथ कहता है. कुछ दिनों बाद मैं उसे दौड़ते हुए अपनी ओर आते देखती हूँ. क्या हुआ, तुम्हारा स्कूल तैयार है? स्कूल बनने में ज़्यादा समय लगता है. मैं शर्मिंदा होकर कहती हूँ कि मैंने एक वादा किया था जो पूरा नहीं हुआ, लेकिन मेरे जैसे वादे उसकी उदास दुनिया के हर कोने में मौजूद हैं. Of knowing him, I ask him his name. Sahibe Alam. He announces he does not know what it means. If he knew its meaning, Lord of Universe, he would have a hard time believing it. Unaware of what his name represents, he roams the streets with his friends, an army of barefoot boys who appear like the morning birds and disappear at noon. After the months, I have come to recognize each of them. करने के बाद मैं उससे उसका नाम पूछता हूँ. साहिबे आलम. वह घोषणा करता है. उसे नहीं पता इसका क्या मतलब है. अगर उसे इसका मतलब पता होता, ब्रह्मांड का स्वामी, तो उसे यकीन करना मुश्किल होता. अपने नाम का मतलब क्या है ये जाने बिना ही वह अपने दोस्तों के साथ सड़कों पर घूमता है. नंगे पांव लड़कों की एक सेना जो सुबह के पक्षियों की तरह दिखाई देते हैं और दोपहर होते ही गायब हो जाते हैं. महीनों के दौरान मैं उनमें से हर एक को पहचानने लगा हूँ. Why are you wearing चप्पल्स? I asked one. तुम चप्पल क्यों नहीं पहनते? मैंने पूछा एक को. My mother didn't bring them down from the shelf. He answered simply. मेरी माँ उन्हें शेल्फ से नीचे ही नहीं उतारती. वो उतर देता साधारण रूप से. Even if she didn't, he will throw them off. अगर वो ऐसा करती है तो वो उसे फेंक देगा. Adds another who is wearing shoes and do not match. दूसरा जो जूते पहने हुए था जो एक दूसरे से मिलते नहीं थे. When I comment on it, he shuffles his feet and says nothing. जब मैंने उसके ऊपर कुछ कहा तो उसने अपने सिर्फ पैरों को हिलाया और कुछ नहीं कहा. I want shoes, says a third boy who has never owned a pair of all his life. मुझे जूते चाहिए, एक ने कहा जिसने कभी अपनी ज़िंदगी में एक जोड़ी नहीं पहनी थी. Traveling across the country, I have seen children walking barefoot. पूरे देश में घूमते हुए मैंने देखा बच्चों को नंगे पैर घूमते हुए. In cities, on village roads, it is not lack of money but a tradition to stay barefoot. शहरों में, गांव की गलियों में ये पैसों की कमी नहीं थी, लेकिन एक रिवाज था नंगे पैर रहने का. इज़ वन एक्सप्लेनेशन. एक इसका सुझाव था. I wonder if this is only an excuse to explain away a perpetual state of poverty. मैं हैरान थी कि ये सिर्फ एक बहाना था एक लगातार बनी रहने वाली गरीबी को बताने का. मैंने एक से पूछा,
मेरी माँ उन्हें शेल्फ से नीचे नहीं लाई, वह सीधे जवाब देता है। अगर वह उतार भी देती तो ये फेंक देता। एक और लड़का जो ऐसे जूते पहने हुए था जो आपस में मेल नहीं खाते थे। जब मैं इस पर टिप्पणी करता हूँ तो वह अपने पैर हिलाता है और कुछ नहीं कहता। मुझे जूते चाहिए, एक तीसरा लड़का कहता है, जिसके पास ज़िंदगी भर एक भी जोड़ी नहीं रही। देश भर में यात्रा करते हुए मैंने बच्चों को नंगे पैर चलते देखा, शहरों में, गांव की सड़कों पर। एक कारण ये है कि पैसे की कमी नहीं, बल्कि नंगे पैर रहने की परंपरा है। मुझे आश्चर्य है कि क्या ये गरीबी की निरंतर स्थिति को छिपाने का एक बहाना मात्र है। Story a man from Udupi once told me. As a young boy, he would go to school past an old temple where his father was a priest. मुझे याद है एक कहानी जो उदुपी के एक व्यक्ति ने मुझे सुनाई थी कि एक लड़के की तरह, एक यंग लड़के की तरह वो जब भी स्कूल जाता था तो उसे एक पुराने मंदिर से गुजरना पड़ता था जहाँ उसके पिता पुजारी थे। He would stop briefly at the temple and pray for the pair of shoes. वो वहाँ मंदिर के पास थोड़ी देर के लिए रुकता था और जूतों की कामना करता था। 30 years later, I visited his town and the temple, which was now drawn in air of desolation. 30 साल बाद मैं गई वहाँ उसके कस्बे में और उस मंदिर में जो कि अब अकेलेपन की हवा में डूब गया था। In the backyard where lived the new priest, there were red and white plastic chairs. और पिछले अहाते में जहाँ अब नया प्रीस्ट रहता था, वहाँ पर लाल और सफ़ेद रंग की प्लास्टिक की कुर्सी। A young boy dressed in grey uniform, wearing socks and shoes, arrived panting and threw his school bag on a folding bed. एक लड़का जो कि ग्रीन यूनिफॉर्म पहने हुए था, जुराबें और जूते पहने हुए था, आया और उसने अपने स्कूल बैग को एक फोल्डिंग बेड पर फेंका। Looking at the boy, I remembered the prayer another boy had made to the goddess when he had finally got a pair of shoes. उसको देखकर मुझे याद आई उस प्रार्थना की जो एक दूसरे लड़के ने की थी देवी से कि उसे एक जूतों की जोड़ी मिल जाए। Let me never lose them, और मैं कभी उसको खोऊं ना। The goddess has granted his prayer. देवी ने उसकी प्रार्थना सुन ली। Young boys like the son of priest now wore shoes. छोटे बच्चे पुजारी के बेटे की तरह जूते पहनते हैं। But many others like the rag picker in my neighborhood never remain shoeless. लेकिन वो कूड़ा बिनने वाले मेरे पड़ोस के बच्चे अभी भी जूतों के बगैर हैं। एक युवा लड़का ग्रे रंग की वर्दी पहने, मोजे और जूते पहने आता हुआ आया और अपना स्कूल बैग एक तरह तय बिस्तर पर फेंक दिया। इस लड़के को देखकर मुझे एक और लड़के की प्रार्थना याद आई जो उसने देवी से की थी जब उसे आखिरकार एक जोड़ी जूते मिल गए थे। मुझे इन्हें कभी ना खोना,
देवी ने उसकी प्रार्थना स्वीकार कर ली थी। पुजारी के बेटे जैसे युवा लड़कों ने अब जूते पहन लिए थे, लेकिन मेरे पड़ोस के कूड़ा बीनने वालों जैसे अन्य लोग बिना जूतों के पहने, मोजे और जूते पहने एक लड़का हाँफता हुआ आया और अपना स्कूल बैग एक तय बिस्तर पर फेंक दिया। उस लड़के को देखकर मुझे एक और लड़के की प्रार्थना याद आ गई जो उसने देवी से की थी। अब उसे अक्सर एक जोड़ी जूते मिल गए थे। मुझे इन्हें कभी ना खोना। देवी ने उसकी प्रार्थना स्वीकार कर ली थी। पुजारी के बेटे जैसे छोटे लड़के अब जूते पहनने लगे थे, लेकिन मेरे पड़ोस के कूड़ा बीनने वालों जैसे कई अन्य लोग बिना जूतों के रह गए हैं।